आए थे यहाँ पे पता नहीं अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही है सुबह सुबह के टाइम भाई। अजीब अजीब सी आवाज़ जा रही है भाई, फूल अंधेरा है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग्स। तो आज आए थे भाई, सुबह सुबह उठ गए थे 5 बजे, रेडी हो गए थे तो ऋषि भाई भी बुलाए। उसके बाद भाई हम आए हैं दौड़ने, पूरा अंधेरा है पीछे देखो। और अभी दौड़ेंगे भाई, दौड़ लगाएंगे तो दिखाएंगे आपको, रोज ऐसे वीडियो आएगी, पड़े रहना साथ। चलते आगे मेरे चारों तरफ। ये देखो भाई, ऋषि भाई पता नहीं कहाँ गए। ओए ऋषि, चेक करो भाई आप। ये रहा भी क्या। भाई सुबह सुबह हो चुकी थी भाई, तो अभी दौड़ वगैरह लगा चुके हैं, वार्म वगैरह कर लिया है। तो सुबह सुबह तो ऐसे ही रोज ब्लॉग आएंगे। तो भाई वो बोल रहा है फिल्टर चल रहा है भाई टाइम। अभी ये पूरा काट रखा था भाई, निकाल रखा था। उसके बाद भाई अभी पूरा मजा आ रहा है यहाँ पे, फुल इंजॉयमेंट। सुबह सुबह का हम दोनों ही है, जैसे कि आपको मैंने बताया था हम दोनों ही आएंगे। तो आपको बताया था मैंने, हम दोनों ही आएंगे। उसके बाद भाई हम दोनों ही आए आज सुबह सुबह। तो कल से हम डेली आएंगे रोज। क्या दिया उससे आपसे दिखेगा। उसके बाद भाई चलते हैं अभी आगे, दिखाते हैं आपको।